अस्सलामुअलैकुम जी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू सुखेरा ऑटो टिप्स हमारे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका मेज़बान जुल्फ़कार अली सुखेरा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दौरान ड्राइविंग अगर आपकी गाड़ी डिंग डोंग की आवाज़ें दे रही है तो इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए। और इसके अलावा एक हमारे भाई का ये भी सवाल था कि मैं जिस वक्त गाड़ी की ब्रेक अप्लाई करता हूँ तो ब्रेक लगाने पर गाड़ी वाइब्रेट बहुत ज़्यादा करती है और इसके अलावा धड़कन सी महसूस होती है, तो हमें क्या करना चाहिए। और एक हमारे भाई का ये भी सवाल था कि मैं जिस वक्त गाड़ी की तकरीबन 40-50 किलोमीटर गाड़ी की ड्राइव कर लेता हूँ तो उसके बाद हमारे जो फ्रंट वाले व्हील हैं वो गर्म हो जाते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए। और एक अहम सवाल, जिनके पास जापानी मिनी वैन्स गाड़ियाँ हैं, ख़ासकर डाइहाट्सो हाईजेट, हल्का सा भी कोई जंप आता है तो गाड़ी से आवाज़ आती है फ्रंट वाले हिस्से से। तो काफ़ी जगह पर जा चुके हैं। एक भाई ने तो ये भी कहा कि यार मैंने तो गाड़ी की कंघी भी तब्दील करवा ली है लेकिन वो आवाज़ फिर भी वैसे ही आ रही है, तो हमें क्या करना चाहिए। बहरहाल तमाम सवालों के जवाब मिलेंगे, तो वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को ज़रूर मुकम्मल देखना है। सबसे पहले जिस भाई का सवाल था कि मेरी गाड़ी ब्रेक लगाने पर वाइब्रेट करती है, तो उसका हल ये होता है कि मेरा भाई आपने डिस्कें तो गाड़ी की तब्दील करवा ली लेकिन आपने गाड़ी के जो तवे होते हैं दोनों तरफ से फ्रंट वाले, उनको आपने बैलेंस नहीं करवाया। तो मेरा भाई वो बैलेंस करवाएंगे तो गाड़ी आपकी जो वाइब्रेट महसूस कर रही है तो वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि कुछ ड्राइवर्स की गलतियों की वजह से, लापरवाही की वजह से गाड़ी के जो तवे होते हैं फ्रंट वाले व्हील के, तो वो उनका जो बैलेंस है वो आउट हो जाता है, ख़राब हो जाता है। तो उसका नुकसान ये होता है कि जिस वक्त हम स्पीड में गाड़ी ब्रेक मारते हैं तो गाड़ी फ्रंट से धड़कन सी महसूस करती है, वाइब्रेट महसूस करती है। तो इस सूरत हाल में मेरा भाई आपने दोनों तरफ से फ्रंट वाले जो व्हील होते हैं वो खुलवा कर मैकेनिक से, तो उनको तवों का जो बैलेंस होता है वो ठीक करवा लेना है। तरीकाकार वीडियो की स्टार्टिंग में ही मैंने आपको एक क्लिप दिखा दिया है। और दूसरे नंबर पर जिस भाई का सवाल था कि जिस वक्त मैं गाड़ी की 40-50 किलोमीटर गाड़ी की ड्राइविंग कर लेता हूं तो उसके बाद मेरे जो फ्रंट वाले व्हील होते हैं वो गर्म हो जाते हैं, तो इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए। और मेरी गाड़ी की फ्यूल एवरेज में भी प्रॉब्लम है और गाड़ी घुटन सा महसूस करती है। तो मेरा भाई जिस वक्त गाड़ी के जो फ्रंट वाले ये जो पिस्टन आपको दिखा रहा हूँ वीडियो के अंदर वो जाम होंगे, उसका नुकसान ये होगा आपकी गाड़ी के जो व्हील हैं वो गर्म भी होंगे, आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज भी कम ख़राब होगी और इसके अलावा गाड़ी घुटन सा महसूस करेगी, गाड़ी खुलकर नहीं चल पाएगी। तो ऐसी सूरत हाल में मेरा भाई आपने दोनों तरफ से पिस्टन खुलवा कर उनको अच्छे तरीके से वॉश करवा लेना है। वॉश करवाने के बाद फिर आपने उसको फिट करवा देना है, तो इंशाल्लाह ये प्रॉब्लम हल हो जाएगी। मकसद कि जिस वक्त हमने ब्रेक अप्लाई करनी है तो ये पिस्टन ने वर्किंग कर लेनी है, मसलन के डिस्कों को दबाना है और आपकी गाड़ी की ब्रेक लग जाएगी। लेकिन जिस वक्त हम ब्रेक छोड़ते हैं तो इसका काम होता है थोड़ा सा ये पीछे आ जाता है, तो डिस्कें जो होती हैं वो भी तवे को छोड़ देती हैं। अगर नहीं छोड़ेंगी तो आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज में प्रॉब्लम होगी, व्हील भी गर्म होंगे और काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ जाता है। और इसके अलावा अक्सर ऐसा भी होता है कि गाड़ी के बैरिंग ख़राब होते हैं, जाम होते हैं, तो इस सूरत हाल में भी गाड़ी काफ़ी ज़्यादा आपको तंग करेगी, गाड़ी घुटन महसूस करेगी, गाड़ी खुलकर नहीं चल पाएगी और फ्यूल एवरेज में भी प्रॉब्लम बन जाती है। तो मेरा भाई अगर आप ये छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर अमल करेंगे तो आपकी गाड़ी भी आपको तंग नहीं करेगी। तो मेरा भाई उसके लिए गाड़ी के ऊपर थोड़ा खर्चा भी कर लिया करें। ऐसा नहीं कि बगैर खर्चे के ही अगर आप गाड़ी को फिट रखेंगे, तो ऐसा तो नामुमकिन है। तो कोशिश किया करें अगर छोटा सा भी काम हो गाड़ी के अंदर तो वो काम बर वक्त करवा लिया करें। सबसे अहम सवाल, जो गाड़ी कोई ख़ासकर ये डाइहाट्सो हाईजेट की मैं बात कर रहा हूँ या निसान क्लीपर या मित्सुबिशी, वैसे ये प्रॉब्लम सुजुकी एवरी में बहुत कम देखने को मिलती है। वैसे प्रॉब्लम ये है कि अक्सर ये जो मैं आपको पिस्टन दिखा रहा हूँ ये डाइहाट्सो हाईजेट गाड़ी के हैं। तो प्रॉब्लम ये है जिस वक्त हल्का सा भी कोई जंप लगता है तो बुरी बुरी आवाज़ें आती हैं, तो ऐसा लगता है कि कैसे कोई चीज़ खुली हो और किसी चीज़ के साथ वो टच हो रही है, ऐसी आवाज़ें आती हैं। तो इस सूरत हाल में मेरा भाई सबसे पहले आपने घबराना नहीं है और दूसरे नंबर पर आपने ये वीडियो, इस जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर देना है।
और तरीक़ाकार को मैं आपको वीडियो की शक्ल में दिखा रहा हूँ। ये वैसे जो क्लिप मैंने रिकॉर्ड किए हुए थे, ये मुख्तलिफ़ टाइम पर मैंने रिकॉर्ड किए हुए थे और जो मेन चीज़ें थी वो मैं आपको वीडियो की शक्ल में दिखा रहा हूँ, जो काम आपने करना है। ये आप देख सकते हैं, जो दोस्त कहते हैं कि हमारी गाड़ी दौरान ड्राइव काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें देती हैं, हल्का सा भी जंप आता है तो टिक टिक की आवाज़ आती है, तो मेरा भाई ये आप देख सकते हैं जो बूट लगे हुए हैं वो भी बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं और जो बुश हैं वो भी ख़त्म हो चुके हैं। वैसे आपको ऐसे बूट भी मिल जाएंगे, लेकिन इनका जो असल सही तरीके से अगर आप एक प्रॉपर इनका काम करवाना चाहते हैं तो वो मैंने आपको पहले ही दिखा दिया तो कि वो दूसरे जो होते हैं ना बुश, वो आप स्पेशल बनवा कर लगवा सकते हैं। अच्छे तरीके से इसको फिट करवाएं तो इंशाल्लाह ये मसला भी हल हो जाएगा। इसको चेक करने का मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, जो हर आदमी ये चीज़ें नहीं बताएगा, ना ही किसी को मालूम होती हैं, कि जिस वक्त हम आम रूटीन में गाड़ी की ड्राइविंग कर रहे हैं उस वक्त आपको यहाँ से आवाज़ें आएंगी और जिस वक्त हम हल्का सा ब्रेक वाला पैडल दबाएंगे, हल्का सा भी, तो फिर वो आवाज़ बंद हो जाएगी। ठीक हो गया। अगर ऐसी है सूरत हाल आपकी गाड़ी के अंदर तो फिर आप ये काम करवाएं, ये बूट वगैरह तब्दील करवाएं, रबटें वगैरह जो आपको दिखाई गई हैं वीडियो के अंदर, बुश वगैरह लगवाएंगे तो इंशाल्लाह ये मसला हल हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आप भाइयों को ज़रूर पसंद आई होगी। अक्सर मेरे दोस्त, मेरे भाई एतराज़ कर रहे हैं कि पहले तकरीबन साल, 2 साल, 3 साल हो चुके हैं, आपने कभी ऐसा नहीं किया कि जब भी हम किसी मशवरे के लिए कॉल करते हैं तो आप उस प्रॉब्लम को उसी वक्त हमें गाइड कर देते हैं, बता देते हैं। तो मेरा भाई जैसे ही वक्त तब्दील होता है तो हर चीज़ में कुछ ना कुछ तब्दीली आ जाती है। असल बात यह है कि मेरा भाई मैंने इन गाड़ियों के रिलेटेड हर तरह की वीडियो चैनल पर लगाई हुई है, लेकिन काफ़ी मेरे दोस्तों भाइयों के पास इतना टाइम ही नहीं है कि वो वीडियो देख लें। तो सारा दिन यूट्यूब पर या फेसबुक पर रील्स वगैरह देखते हैं, तरह तरह की वीडियोस देखते हैं, लेकिन हमारी वीडियो देखने के लिए आपके पास टाइम ही नहीं होता। हालांकि मैं भी अपना टाइम ज़ाया करता हूँ, वीडियो बनाता हूँ, अपलोड करता हूँ, तो ज़ाहिर है टाइम तो लगता है। तो दुख इस वजह से होता है कि यार वीडियो अपलोड की जाती है लेकिन आप तो देखते ही नहीं। उसका नुकसान ये होता है कि वो वीडियो अपलोड करने का मुझे बेनिफिट नहीं होता। लेकिन काफ़ी दोस्त ऐसे हैं जो वीडियो नहीं देखना चाहते, सिर्फ अपनी परेशानी को हल करवाना चाहते हैं, तो उनके लिए भी आसान सा हल मैंने पहले 1-2 वीडियो के अंदर तरीक़ाकार बताया हुआ है कि आप हमसे रब्ता कैसे कर सकते हैं और अपनी परेशानी को लेकर इंशाल्लाह आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं। इंशाल्लाह मुकम्मल रहनुमाई मिलेगी जब तक आपकी गाड़ी की परेशानी कवर ना हो जाए। मज़ीद आज की ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दें। मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।